दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं खांसी के कुछ घरेलू आसान और कारगर उपाय। तो आइए देखते हैं उपाय नंबर 1। 10 ग्राम कत्था लें, 10 ग्राम बबूल का गोंद और 10 ग्राम मुलैठी लें। इन तीनों को कूट पीसकर बारीक पाउडर बना लें और अदरक के रस के साथ मिलाकर खूब अच्छी तरह घोट लें और जंगली बेर के बराबर गोलियां बना लें। 1 गोली सुबह और 1 गोली शाम मुंह में रखकर चूसते रहें। 3 दिनों के इस्तेमाल से पुरानी से पुरानी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। उपाय नंबर 2। 15 तुलसी के पत्ते लें और 9 दाने काली मिर्च के और उसकी चाय बनाकर दिन में रोगी को 3 बार पिला दें। चाय में दूध न डालें, इसके पीने से खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी। परहेज, खट्टी, तली और ठंडी चीज़ों का सेवन ना करें। हमारा यह प्रोग्राम यदि आपको अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। उपाय हमारे और फ़ायदे आप सबके। इसी ख्याल के साथ अब दीजिए इजाज़त। जल्द ही फिर हाजिर होंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।